जिस घास को बड़े बड़े क्रिकेट और फुटबॉल के मैदानों में लगाया जाता है, इसकी खेती कैसे होती है और वह कहां से आता है। तो हम आ चुके हैं कोलकाता, जहां पर पहले एक खेत में चिकनी मिट्टी को प्लेन किया जाता है। अब इस खेत में एक हफ्ते में घास जम जाता है, फिर इसकी 1 महीने तक पानी से सिंचाई होती है, जिससे ये बड़ा हो जाए। अब ये घास रेडी है काटने के लिए, तो इसको ब्लेड के सहायता से चारों तरफ घूम घूम कर छोटे छोटे साइज में काट लिया जाएगा। अब यह कट चुका है तो इसके पास में ही रस्सी को रख दिया जाएगा। अब इन सभी रस्सियों से इस घास को रोल कर उनके दोनों साइड बांध दिया जाता है। ऐसे ही करके सभी घास को अच्छे से बांध दिया जाएगा। अब इन सभी रोल हुए घासों को पैरों से उठाकर इस ठेला गाड़ी पर लोड कर देते हैं, फिर इसे धकेल कर फील्ड में भेज दिया जाता है।